Hello guys, welcome to GeoMind once again. I hope all of you are doing amazing. And in today's video, we will discuss the part 8 of Ignis Petrology. And in this video, we will discuss binary phase diagram of eutectic system, diopside and anorthite. Now, what is eutectic and what is diopside and anorthite? We will discuss it in coming time, okay? And first of all, I will introduce myself. My name is Swapnil Best, and in the previous videos we have discussed about phase diagrams and what is Gibbs phase tool, okay, and how we actually use this phase tool, okay. Now we have also discussed what is phase, what is F, that is degree of freedom, what is composition and how we choose the composition, and what the two represent here, okay. Now we have also discussed the one component system, okay, and in one component system we discuss the H2O and SiO2 system, and in two component system we have already discussed your solid solution system, okay, or solid solution phase diagram of plagioclase, that is your albite and anorthite. तो अगर आपने अभी तक ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप चेकआउट कर सकते हो, आपका जो कंसेप्चुअल नॉलेज होगी वो स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है. साथ ही साथ अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो मैंने जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, एंड यू कैन ज्वाइन माय टेलीग्राम ग्रुप, ओके. नाउ लेट्स स्टार्ट विद इंट्रोडक्शन एंड थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे व्हाट इज फेज डायग्राम. तो फेज डायग्राम आर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस of the equilibrium relationship between the minerals or other phases. These relationships are governed by the laws of thermodynamics. So, simple सी भाषा में कहें तो phase diagram जो है एक graphical representation होते हैं mineral को जब melt किया जाता है या crystallization जब होता है उसका, ठीक है. तो mineral कितने भी हो सकते हैं, एक, दो या तीन, ठीक है. Now standard phase diagram show how phases or phase assemblages change as a function of temperature, pressure and phase composition. Or they can be the combination of these variables, ठीक है. तो एक typical phase diagram अगर मैं उसका diagram दिखाऊं, तो जैसे कि यहाँ ये जो आज हम पढ़ने वाले हैं उसका diagram है, तो यहाँ पे हमारा temperature है, यहाँ पे हमारा composition है, और अगर one component diagram की बात करें तो वहाँ पे composition की जगह हमारा pressure था, ठीक है. तो ये variables के साथ कैसे phase assemblages exist करते हैं वो phase diagram बताता है, ठीक है. कि यहाँ पे जैसे लिक्विड है, यहाँ पे लिक्विड प्लस अनऑर्थाइट के क्रिस्टल्स हैं, यहाँ पे लिक्विड प्लस डायऑक्साइड के क्रिस्टल्स हैं, ठीक है. तो कैसे पाथ फॉलो करेगा वो फेज डायग्राम हमें दिखाता है, ओके. तो बाइनरी फेज डायग्राम की बात करें तो जैसे कि ये चार्ट है, इसमें हमने H2O सिस्टम पढ़ लिया है, ठीक है. एंड वी हैव ऑल्सो डिस्कस इन टू कंपोनेंट सिस्टम, अवर सॉलिड सोल्यूशन वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, और जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो है बाइनरी यूटेक्टिक क्रिस्टलाइजेशन ऑफ डायऑक्साइड अनऑर्थाइट सिस्टम. बट दो सिस्टम बचेंगे अब इसके बाद, जो बाइनरी वाले होंगे वो होंगे पेरिटेक्टिक ऑफ फॉस्फेट इन क्वार्ट्ज एंड एक्सोल्यूशन ऑफ एल्कली केफर स्पार्स. उसके बाद हमारा थ्री कंपोनेंट सिस्टम आएगा जिसमें हम टर्नरी यूटेक्टिक, टर्नरी पेरिटेक्टिक एंड टर्नरी कोटेक्टिक को पढ़ेंगे, ओके. So let's start with the eutectic. तो सबसे पहले हम eutectic को समझते हैं, eutectic होता क्या है. Eutectic का meaning ही होता है melting a pair of minerals, okay. So eutectic denoting a mixture of substances that melts and freezes as a single at single temperature that is lower than the melting points of the separate constituent or any of the other mixture or any other mixture of them, sorry. तो कहने का मतलब simple भाषा में ये है कि if we take let's say a simple example of NaCl plus H2O, okay. Now if we mix these two pure substances, their melting point will decrease, okay, and it will be lower than that of the than the melting point of NaCl or H2O, okay. So H2O का जो melting point या freezing point कहें वो क्या होता है, 0 degree Celsius होता है. NaCl का लगभग 800 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, ओके. सो द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ NaCl दैट इज सॉल्ट इज 800 डिग्री सेल्सियस एंड H2O इज 0 डिग्री सेल्सियस इफ दे आर प्योर. बट इफ वी कंबाइन दीज टू, देयर मेल्टिंग पॉइंट
drops down below 0 degree Celsius. Okay, so it drops down to almost, so the temperature reaches around minus 21 degree Celsius. Okay, the melting or freezing temperature, okay, of salt and ice. So that's why in generally the cold areas where there is a lot of snow on the road, वहाँ क्या करते हैं कि वहाँ salt को add करते हैं ताकि वो जल्दी से melt हो जाए ice, okay? तो ये है eutectic का point, ठीक है? Now eutectic point is the lowest possible melting mixture of the two minerals. ये आपको ध्यान में रखना है, it's the lowest possible melting mixture of the two minerals. And remember, melting point और freezing point ये दोनों एक ही चीज होती हैं, they are the same thing. ओके, सो जो यूटेक्टिक पॉइंट, जो यूटेक्टिक नाम लिया गया है वो वर्ड यूटेक्टोस से लिया गया, जो कि ग्रीक वर्ड है मीनिंग इजिली मेल्टिंग. ओके, सो आई होप यू गेट द क्रक्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू से हियर. यूटेक्टिक्स आर द मोस्ट इंपोर्टेंट फिजियोकेमिकल रिलेशनशिप इन इग्नियस पेट्रोलॉजी. ओके, तो जनरली जो मेल्टिंग होती है वो यूटेक्टिक पॉइंट पे ही होती है. ओके, बिकॉज इट्स ईजी टू melt at that temperature. And generally जो mineral होते हैं वो mixtures में होते हैं. So for example basalt जैसा है, तो basalt rock जो होती है उसमें 60% लगभग pyroxene होता है and 40% के आसपास your plagioclase होता है. Okay, and अगर हम lab में experiment करके भी देखें तो जो eutectic point रहता है वो 58% and 42.8% of 58% of diopside and 42.8% of anorthite पे होगा. जैसे कि आप इस डायग्राम में भी देख रहे हैं कि जो eutectic point है वो हमारा किस composition पे है. If I draw the line, from E to down to the composition, so it's around 42. Okay, around 42. So it's anorthite 42 and diopside 58, okay, which is similar to the basalt one. Okay, so let's start with the system here. तो जो main point है वो यहाँ से शुरू होगा हमारा. तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्या क्या है इसमें, ठीक है? यहाँ पे दो end member हैं हमारे, diopside and anorthite. Okay, now diopside here has the formula CaMgSi2O6. Anorthite here has the formula CaAl2Si2O8. Okay, now the diopside comes under pyroxene mineral group, or konsa pyroxene? Your clinopyroxene. Okay, and here anorthite comes under plagioclase solid solution series, jisme ye Ca rich end member hai. Okay, to ये जनरली जो एक्सपेरिमेंट किया गया है बसॉल्ट रॉक, बसॉल्ट के जो मिक्सचर है उस पर किया गया था. नाउ रिमेंबर, इससे पहले जो हमने सॉलिड सॉल्यूशन पढ़ा था उसमें क्या होता कि सिंगल जो प्लेजोक्लेस था उसमें क्या हो रहा था कि आयन्स जनरली सी ए एंड एन ए आयन्स, साथ ही साथ एस आई एंड ए एल आपस में एक्सचेंज हो रहे थे. ओके, इन डिफरेंट स्ट्रक्चरल साइट्स, एंड दैट्स वाई वी कॉल देम as solid solution. Okay, here यहां पे solid solution नहीं है diopside anorthite के बीच, because first of all they are of different composition. Okay, and second one, that the most important one is that they have different mineral structures. Okay, जैसे कि यहां पे लिखा है that two end members possess entirely different mineral structures. For example, जो pyroxene होता है हमारा वो होता है सिंगल चेन सिलिकेट, राइट? अगर आपने सिलिकेट्स पढ़े होंगे, सिंगल चेन नीजो सिलिकेट्स, यू नो आयनो सिलिकेट्स, टेक्टो सिलिकेट्स. नाउ प्लेजोक्लेस इज योर फ्रेमवर्क सिलिकेट, रिमेंबर, एंड दैट्स व्हाई देयर इज नो सॉलिड सॉल्यूशन बिटवीन दीज टू. ऑलराइट, सो द टू कंपोनेंट्स, एनोर्थाइट इज अ टेक्टो सिलिकेट मिनरल एंड योर डायऑक्साइड इज अ सिंगल चेन इनो सिलिकेट मिनरल, सो दैट्स व्हाई देयर इज नो सॉलिड सॉल्यूशन बिटवीन देम. नाउ जो सिस्टम हम पढ़ेंगे वो होगा आइसोबारिक सिस्टम. ओके, नाउ हियर आइसोबारिक सिस्टम में क्या होता है,
आइसो का मतलब होता है कॉन्स्टेंट प्रेशर. ओके सो द फेस द वेरिएबल्स विल बी योर टेम्परेचर, यहाँ पे टेम्परेचर वेरी करेगा एंड साथ ही साथ कंपोजिशन वेरी करेगा दोनों का. ओके इस सिस्टम में एक पॉइंट ई आता है जिसको हम यूटेक्टिक पॉइंट बोलते हैं, और यूटेक्टिक पॉइंट इज अ लो पॉइंट ऑन द लिक्विडस लाइन. यहाँ पे लिक्विडस में आपको बता देता हूँ कि ये वाली लाइन लिक्विडस होती है एंड दिस लाइन हियर इज ऑल्सो लिक्विडस लाइन, यानी कि इसके ऊपर पूरा फेस लिक्विड रहेगा. इसके नीचे देयर विल बी लिक्विड प्लस अनऑर्थाइट क्रिस्टल एंड हियर लिक्विड प्लस डायऑक्साइड क्रिस्टल. नाउ रिमेंबर यहां पे जो क्रिस्टल बनेंगे सारे प्योर अनऑर्थाइट के बनेंगे इन दिस फील्ड हियर. ओके जो ये मैं बता रहा हूं ये वाला फील्ड राइट हियर देयर विल बी प्योर अनऑर्थाइट एंड हियर इन दिस फील्ड विल बी प्योर डायऑक्साइड. ओके Now, and that's why due to this point, this low point at 1274 degrees Celsius, we call it as a binary eutectic system. Okay, for this eutectic point, because there is no solid solution, there is no solidus, but sometimes इसको हम solidus बोल देते हैं, ठीक है इस line को, क्योंकि इसके नीचे entire field is your crystal of anorthite plus diopside crystals, right? साथ ही साथ जो रिएक्शन यहाँ इस लाइन पे होगा वो होगा कंटिन्यूअस रिएक्शन. अब वो क्यों होगा इसको हम आगे पढ़ेंगे, तो इसको अभी हम रहने देते हैं. एक और पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि जो फाइनल लिक्विड क्रिस्टलाइज होगा इट विल ऑलवेज बी एट द यूटेक्टिक पॉइंट. इससे नीचे लिक्विड नहीं जाएगा, यूटेक्टिक पॉइंट पे ही पूरा लिक्विड कंज्यूम होगा एंड सॉलिड यानी कि अनऑर्थाइट एंड डायऑक्साइड बनाएगा. ओके So, eutectic point, यानी कि इस केस में 1274 डिग्री सेल्सियस पे eutectic point है एंड anorthite 42 एंड diopside 58 पे ये composition है, ठीक है eutectic point का. तो शुरू करते हैं कि कैसे path follow करेगा and this is for equilibrium crystallization. So to investigate crystallization behavior in this system, let's start with a system which is rich in diopside component with the composition anorthite 20 and diopside 80. So let's say एक system है उसमें हमने जो composition लिया है वो anorthite 20 and diopside 80 का लिया है, यानी कि उस melt में उस liquid में 80% diopside है and anorthite जो है वो 20% है. Okay? So here is the diagram. Let me just clean this up real quick. Okay, तो हम क्या कर रहे हैं इस पॉइंट को ले रहे हैं. Let me just okay. तो हमने ये वाला लिया है, ठीक है सॉरी ये वाला. तो इसमें anorthite 20 है एंड डायऑक्साइड यूर 80%, ठीक है. रिमेंबर ये पॉइंट हमारा लिक्विडस के ऊपर है, यानी कि ये कंप्लीटली मेल्टेड है लिक्विड. तो इस लिक्विड में anorthite 20 and diopside 80 है, ठीक है. अब हम आगे बढ़ते हैं सेकंड पॉइंट पे. एज द सिस्टम कूल इट विल इवेंचुअली इंटरसेक्ट द लिक्विडस एट टेम्परेचर 1350 डिग्री सेल्सियस, ठीक है. तो जैसे जैसे हम टेम्परेचर को ड्रॉप डाउन करेंगे, रिमेंबर दिस इज द हाइस्ट वन एंड हियर इज द लोएस्ट वन. तो जैसे जैसे हम टेम्परेचर को डाउन करेंगे ये लाइन सीधा यहां बी पे आएगी जो कि लगभग 1350 डिग्री सेल्सियस पे है. ओके This 1392 is the melting temperature of pure diopside. Remember, okay? पर क्योंकि इसमें anorthite 20 भी है तो हमारा जो temperature है melting वो freezing temperature वो और lower हो गया है, ठीक है. अब B point पे जैसे ये B point पे पहुंचेगा वहां से crystallization शुरू हो जाएगा, ठीक है. Crystallization starts. Okay. और किसका crystallization start होगा? क्योंकि हम left वाले field पे, इस वाले field पे, तो यहाँ पे जो crystal बनेंगे वो 100% diopside के crystal बनेंगे. Okay. लेकिन यहाँ पे जो crystal बनेंगे वो बहुत ही
कम क्वांटिटी में बनेगा, यानी कि 0.001% के आसपास, क्योंकि यहाँ पे जस्ट अभी पहुंचा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट अगर बल्क सेंस में देखेंगे तो ऑलमोस्ट 100% लिक्विड ही है, क्योंकि लीवर रूल का सेंस, लीवर रूल के हिसाब से ये टाई लाइन है हमारी, ठीक है। लेट्स से दिस इज योर टाई लाइन, ठीक है, टाई लाइन है, और इधर की साइड हमारा कुछ है ही नहीं, यानी कि डाइप साइड के क्रिस्टल नहीं दिखा रखा है, ठीक है। सो दिस मेक सेंस, क्योंकि यहाँ पे जस्ट अभी पहुंचा है। लेकिन जैसे हम लोअर करेंगे, ठीक है, टेम्परेचर, और तो ये डी पॉइंट पे पहुंचेगा, ठीक है, यानी कि लगभग 1320 डिग्री सेल्सियस पे ये पहुंचेगा। अब यहाँ पे सिग्निफिकेंट क्रिस्टल बनना चालू हो चुके हैं, जिनको हम मेजर कर सकते हैं लीवर रूल के जरिए, ठीक है। तो इसकी कैलकुलेशन अभी हम करेंगे, लेकिन अभी सिर्फ आपको ये देखना है कि यहाँ पे क्रिस्टल किसके बन रहे हैं, डायऑक्साइड के क्रिस्टल बन रहे हैं, ठीक है। एंड फर्दरिंग लोअर लोअर लोअरिंग द टेम्परेचर एट 1274 डिग्री, इट विल रीच द यूटेक्टिक पॉइंट, और यहाँ पे पहला क्रिस्टल बनेगा किसका, अनोर्थाइट का। एंड फोर द बल्क कंपोजिशन अनोर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80। रिमेंबर, अगर बल्क कंपोजिशन इस फील्ड का होता, यानी कि राइट एंड फील्ड में होता, तो यहां पे अनऑर्थाइट के क्रिस्टल बनते और यहां पे डायऑक्साइड का क्रिस्टल पहली बार बनेगा, ठीक है, यूटेक्टिक पॉइंट पे। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि पहला क्रिस्टल यूटेक्टिक पॉइंट पे जिस किसका बनेगा डिपेंड्स अपॉन द बल्क कंपोजिशन। अगर बल्क हमारा अनऑर्थाइट 42 से ज्यादा है, ठीक है, अनऑर्थाइट 43 है, एंड लेट्स से डायऑक्साइड हमारा 57 है, ठीक है, तो ये वाला सीन होगा, यानी कि यहां पे क्रिस्टल अनऑर्थाइट के बनेंगे एंड डायऑक्साइड के पहली बार यहां पे बनेंगे। बट इफ द अनऑर्थाइट इज 41 एंड डायऑक्साइड इज लेट्स से 59, लेट्स से नहीं यही होगा 59 होगा, तो हमारा इधर की तरफ होगा, यानी कि जो यूटेक्टिक कंपोजिशन के अगर लेफ्ट में बल्क कंपोजिशन होगा माल्ट का, सो दिस केस विल हैपन। एंड यूटेक्टिक कंपोजिशन के इस वाले, यानी कि राइट हैंड साइड पे बल्क कंपोजिशन होगा, सो दिस विल हैपन, ओके, ये आपको ध्यान में रखना है। एंड फॉर डिफरेंट सिस्टम्स देयर इज अ डिफरेंट यूटेक्टिक कंपोजिशन। इसके लिए यूटेक्टिक कंपोजिशन क्या है हमारे डायऑक्साइड अनऑर्थाइट के लिए, अनऑर्थाइट 42 एंड डायऑक्साइड 58, ओके, ये आपको ध्यान में रखना है। तो सारे पॉइंट्स यही कहना चाह रहे हैं यहां पे, ओके, एज अ सिस्टम अप्रोचेस 1274 डिग्री सेल्सियस इट कंटेन अ लार्ज प्रोपोर्शन ऑफ डायऑक्साइड क्रिस्टल एंड अ स्मॉलर प्रोपोर्शन ऑफ मेल्ट विद द कंपोजिशन अनऑर्थाइट 42, ओके, सेम गोज फॉर हियर, यहां पे कंपोजिशन अनऑर्थाइट 42 है, ओके। When the system reaches eutectic point itself, 1274 degree, liquidus and solidus intersect, remaining liquid crystallizes completely by isothermal eutectic crystallization of diopside and orthite until the melt has been crystallized. Cooling of the system below 2074 causes to enter all solid diopside plus anorthite field. तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि 1274 डिग्री सेल्सियस पे पूरा का पूरा मेल्ट इसी टेम्परेचर पे कंज्यूम होगा एंड अनऑर्थाइट डायऑक्साइड के क्रिस्टल बनेंगे। लेकिन जैसे जैसे हम टेम्परेचर को डाउन करेंगे क्या होगा, अगर इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन होगा तो जो प्योर सॉलिड जो सॉलिड होगा उसका बल्क कंपोजिशन भी सेम होगा अनऑर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80 का, ठीक है। तो यहाँ पे क्रिस्टल जो बनेंगे हमारे अनऑर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80 के ही क्रिस्टल बनेंगे, ये आपको ध्यान में रखना है। फोर इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन, रिमेंबर, ओके। तो कैलकुलेशन देखते हैं नाउ, रिमेंबर इस फील्ड में भी सेम होगा, इस फील्ड में क्या होगा, जी पॉइंट पे जस्ट क्रिस्टलाइजेशन स्टार्ट होगा अनऑर्थाइट का, पर लीवर रूल के हिसाब से यहां पे 100% मेल्ट होगा। जैसे जैसे ये डाउन होगा, लेट्स से यहां पे जी एच और आई है, एच और आई, जैसे जैसे यहां पे पहुंचेगा यहां पे दिस विल रिप्रेजेंट योर क्रिस्टल कंपोजिशन एंड दिस लाइन विल रिप्रेजेंट योर लिक्विड कंपोजिशन, ठीक है, कितना लिक्विड हुआ है, ठीक है, कितना लिक्विड बचा हुआ है और कितना क्रिस्टल अभी हमारा बन चुका है, ठीक है। और यहां पे इस वाले फील्ड में अनऑर्थाइट के क्रिस्टल ही बनेंगे, रिमेंबर, यहां पे डायऑक्साइड के क्रिस्टल नहीं बनेंगे,
पर जैसे ये ई पे आएगा यहां पे पहला डायऑक्साइड बनेगा, ओके, फोर एनर्थाइड 70 एंड डायऑक्साइड 30, ओके, देन दिस इज क्वाइट इजी टू अंडरस्टैंड। अब हम कैलकुलेशन पे आते हैं जो कि इंपॉर्टेंट पार्ट है। लेट्स से हम ए बी की बात करते हैं, यानी कि अनर्थ 20, फिर से हम इसकी बात करते हैं और लीवर रूल लगाते हैं इस पे, ठीक है। टाई लाइन ए बी है, ओके, दिस टाई लाइन ए बी, तो यहां पे ये पूरा का पूरा 100% लिक्विड है, ठीक है। ओके, तो क्योंकि ये इस लाइन को छू रहा है तो इसका मतलब ये लिक्विड का कंपोजिशन दिखा रहा है, ओके। एंड दिस मेक सेंस बिकॉज क्रिस्टलाइजेशन है जस्ट बिगन, तो ये यही कहना चाह रहा है, टेक्स्ट बुक भी यही कहनी चाह रही है कि यहां पे क्रिस्टल का जो परसेंट ऑफ क्रिस्टल कितने बने हैं वो बहुत कम होंगे और वो टाई लाइन पे हम रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं, ओके। बट एज अ सिस्टम कूल द परसेंटेज ऑफ क्रिस्टल शुड इंक्रीज at the expense of liquid, at the expense of the melt as liquid composition evolve down the liquid, ठीक है। तो जैसे कि हम सी डी लाइन की अगर हम बात करेंगे, लेट्स से दिस सी डी लाइन है हमारी, ओके, अब हम इसमें देखते हैं कि कितना परसेंट क्रिस्टल बना हुआ है। तो इस सी डी की जैसे किस तरीके से हम यूज करेंगे इसको देखो, सी डी लाइन है हमारी एंड यहां से हमारा बल्क कंपोजिशन की लाइन गुजर रही है लेट से। तो सबसे पहले हम सी डी लाइन की क्या देखेंगे, यूनिट्स देखेंगे कि कितनी ज्यादा है, ठीक है, कितनी बड़ी है। तो ये 35 यूनिट्स है, हमने मेजर करेंगे, ठीक है। दिस इज 5, 10, 15, 20, 30, दिस इज 30 एंड दिस इज 35 राइट हियर। तो ये 35 यूनिट्स हैं, ठीक है। अब हम इस वाली साइड की यूनिट नापेंगे, यानी कि ये क्रिस्टल का कंपोजिशन दिखा रही है, राइट, एंड ये हमारी 5, 10 एंड 15। सो 15/35 यहां पे लिखा हुआ है, तो 15/35 कितना होगा, 43% ऑफ क्रिस्टल्स, ठीक है, अभी हमारे बने हुए हैं। तो 43% क्रिस्टल बने होंगे तो लिक्विड कितना बचा होगा, 57% लिक्विड बचा होगा, ओके। 15/35 हम करेंगे, और जैसे यूटेक्टिक टेम्परेचर पे पहुंचेगा तो हमारी ई एफ लाइन हमारी टाई लाइन हो जाएगी, जैसे ही पहुंचेगा, रिमेंबर एट द पॉइंट इट विल रीच, और यहां पे फिर हम उतना ही वैसे ही मेजर करेंगे, 5, 10, ठीक है, ये 30 हो गया, तो ये 42 जो टाई लाइन की वैल्यू रहेगी वो 42 रहेगी, ओके, एंड द क्रिस्टल विल बी अराउंड 22, ठीक है। तो 22 कैसे होगा मैं बताता हूं, दिस इज योर 10, 30 तक एंड यहां 40 तक हमारा 20 और ये 22 हो गया, ठीक है। तो क्रिस्टल की लाइन हमारी 22 होगी, तो 22 अपॉन ये टोटल 42, तो कितना हो जाएगा, 52%। तो 52% के डायऑक्साइड क्रिस्टल बन गए होंगे जैसे वो ई पॉइंट पे रीच करेगा, और बाकी 48% लिक्विड बचा होगा। अब ये 48% ये लिक्विड कंज्यूम होना शुरू होगा और डायऑक्साइड के क्रिस्टल बनाएगा, ओके, और जब ये पूरा कंज्यूम हो जाएगा उसके बाद अगर हम फर्दर लोअर डाउन करेंगे टेम्परेचर को, ओके, तो जो बल्क कंपोजिशन होगा वो सेम होगा इसके जैसे, ठीक है, एनर्थाइड 20 एंड डायऑक्साइड 84 इक्विलिब्रियम, ओके। तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसको मैंने देखो यहां पे भी बना लिया है, लेट्स से दिस इज L1 पॉइंट एंड दिस इज A पॉइंट, ओके, सो L1 हियर, जहां जो टाई लाइन लिक्विडस को टच कर रही है वो क्रिस्टल का कंपोजिशन दिखाए, क्रिस्टल का दिखाएगी कितने परसेंट क्रिस्टल बने हुए हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, ये मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इमर्ज किया आए हैं इस स्टडी से, ठीक है, ऑफ इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन। सबसे पहला, विच मिनरल क्रिस्टलाइज फर्स्ट,
फ्रॉम अ मैग्मा डिपेंड्स अपॉन द स्पेसिफिक ऑफ मेल्ट कंपोजिशन, जो कि मैंने बताया कि कौन सा क्रिस्टल पहले बनेगा वो डिपेंड करता है कि जो मेल्ट का कंपोजिशन है वो क्या है. ठीक है, यहाँ पे अगर अनर्थाइट 20 था तो पहला जो कंपोजिशन बन रहा था वो डायऑक्साइड का बन रहा था, और यहाँ पे अगर अनर्थाइट 70 है तो पहला जो मिनरल क्रिस्टलाइज हो रहा था वो अनर्थाइट का हो रहा था. ठीक है, सेपरेशन ऑफ क्रिस्टल्स फ्रॉम द मेल्ट जनरली कॉजेस मेल्ट कंपोजिशन टू चेंज. ऑब्वियसली अगर लिक्विड वन क्या बना रहा है हमारा, लिक्विड टू प्लस लेट्स से डाइऑक्साइड बना रहा है, तो इससे डाइऑक्साइड के क्रिस्टल तो निकल रहे हैं ना, सेपरेट हो रहे हैं, तो ये रिच होगा अनर्थाइट में. ओके, ये कहना चाह रहा है. थर्ड, मल्टीपल मिनरल्स कैन क्रिस्टलाइज साइमल्टेनियसली फ्रॉम द मैग्मा. ओके, एंड फोर्थ, द फाइनल कंपोजिशन ऑफ द क्रिस्टल विल बी सेम एज इनिशियल कंपोजिशन ड्यूरिंग इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन. ये आपको ध्यान में रखना है. अब हम मेल्टिंग बिहेवियर देखते हैं. तो मेल्टिंग बिहेवियर ठीक इसका उल्टा होगा, लेकिन कैसे होगा इसको मैं हटा देता हूं. अच्छा, मैं इसको इसी डायग्राम पे बता देता हूँ मेल्टिंग बिहेवियर को. अभी हमने क्रिस्टलाइजेशन बिहेवियर पढ़ा, ठीक है, यानी कि हम जब मेल्ट का क्रिस्टलाइजेशन पढ़ रहे थे, अब हम सॉलिड का मेल्टिंग प्रोसीजर देखेंगे. लेट से मेरे पास अनर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80 का क्रिस्टल है, ठीक है, सॉलिड है. अब हम क्या करेंगे, हीट करेंगे, और जैसे हम हीट करेंगे वो यहां नहीं पहुंचेगा, वो यूटेक्टिक पॉइंट पे पहुंचेगा. ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है. तो यूजिंग द टू कंपोजिशन प्रीवियसली यूज्ड इन द डिस्कशन, लेट्स से अ सॉलिड सिस्टम ऑफ कंपोजिशन 20% अनर्थाइट एंड 80% डायऑक्साइड विल रिमेन 100% सॉलिड अंटिल इट हैज बीन हीटेड टू टेंपरेचर 1274 डिग्री. ठीक है, तो सबसे पहले वो यूटेक्टिक टेंपरेचर पे ही आएगा, वहीं से ही मेल्ट शुरू होगा. ओके, तो इक्विलिब्रियम मेल्टिंग इज द अपोजिट ऑफ इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन. एनी मिक्सचर ऑफ डायऑक्साइड एंड अनर्थाइट बिगिंस टू मेल्ट एट 1274 डिग्री सेल्सियस. ये आपको ध्यान में रखना है कि कोई सा भी हम कंपोजिशन ले लें, किसी टाइप का कंपोजिशन, लेट से हमारे पास अनर्थाइट 90 है एंड डायऑक्साइड 10 है, या हमारे पास अनर्थाइट 10 है या डायऑक्साइड 90 है, किसी भी टाइप का कंपोजिशन लेंगे, जो पहला मेल्ट प्रोड्यूस होगा वो यूटेक्टिक पॉइंट पे होगा, यानी कि 1274 डिग्री सेल्सियस पे ही होगा. किसके लिए? अनर्थाइट डायऑक्साइड सिस्टम के लिए. ये आपको ध्यान में रखना है. ठीक है, एट यूटेक्टिक पॉइंट इट विल मेल्ट फर्स्ट एनी टाइप ऑफ कंपोजिशन. लेकिन अगर लेट्स से 100% अनर्थाइट है तब 1553 डिग्री सेल्सियस पे ये मेल्ट होगा. ओके, ये आपको ध्यान में रखना है. अगर 100% क्रिस्टल होगा तब तो हमारे पास यूटेक्टिक मिक्सचर होगा ही नहीं, तो डायरेक्टली 1553 डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा, मेल्ट होगा. सेम गोज फॉर डाइऑक्साइड. अगर डाइऑक्साइड 100% है, इफ 100% डाइऑक्साइड, सो इट विल इट्स मेल्टिंग टेम्परेचर विल बी 1392 डिग्री सेल्सियस. लेकिन अगर कंपोजिशन है दोनों का तो वो यूटेक्टिक पे ही सबसे पहले मेल्ट होगा. ओके, सो इफ एक्स बल्क इज बिटवीन डाइऑक्साइड एंड ई पॉइंट, अगर हमारा एक्स बल्क कंपोजिशन इज बिटवीन डाइऑक्साइड एंड ई, ठीक है, यानी कि यहां की तरफ कोई बल्क कंपोजिशन है हमारा, इस लाइन से लेके इस लाइन तक. ओके, तो मेल्ट तो यहीं से शुरू होगा, लेकिन जो कंज्यूम होगा वो अनॉर्थाइट कंज्यूम होगा पहले. ठीक है, यानी कि अनॉर्थाइट का क्रिस्टल पूरा का पूरा मेल्ट होगा, और उसके बाद यहां से मेल्ट होता जाएगा हमारा डायऑक्साइड का क्रिस्टल, एंड यहां पे मेल्टिंग रुक जाएगी फॉर इक्विलिब्रियम मेल्टिंग, रिमेंबर, और इट विल बी सेम एज अनॉर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80. ओके, क्योंकि हमने लेट्स से बल्क कंपोजिशन अनॉर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80 का लिया है, तो ऑब्वियसली बल्क कंपोजिशन इस वाले फील्ड में, लेफ्ट वाले फील्ड में. ओके, तो अगर हम उसे हीट करेंगे तो वो सबसे पहले ई पॉइंट पे, यानी कि 1274 डिग्री सेल्सियस पे हीट होगा. यहां पे हीट होते हुए जो अनर्थाइट वाला होगा क्रिस्टल, वो पूरा का पूरा कंज्यूम हो जाएगा, यानी कि वो लिक्विड बन जाएगा, पूरा का पूरा मेल्ट हो जाएगा, और उसके बाद ये पाथ फॉलो करेगा वो. ठीक है, और यहां पे रुक जाएगा, क्योंकि यहां पे इट विल बी सेम एज द बल्क कंपोजिशन ऑफ द क्रिस्टल दैट वी यूज्ड, यानी कि अनर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80. ओके,
ओके अंटिल द सो जैसे कि यहाँ पे लिखा है विंटर की लाइन है, द लिक्विड कंपोजिशन विल फॉलो द लिक्विड्स विद इंक्रीजिंग टेम्परेचर टुवर्ड्स डी आई यानी कि डाइऑक्साइड अंटिल द लिक्विड कंपोजिशन रिचेज एक्स बल्क ओके एट विच द पॉइंट द लास्ट ऑफ द रिमेनिंग डाइऑक्साइड क्रिस्टल विल बी मेल्ट. ठीक है, तो यहाँ पे जो बाकी का डाइऑक्साइड क्रिस्टल बचा होगा वो यहाँ पे पूरा का पूरा मेल्ट हो जाएगा. ओके और यहाँ पे एनोडथाइड मेल्ट हो जाएगा पूरा का पूरा, क्योंकि हमारा बल्क कंपोजिशन क्या है, लेफ्ट हैंड साइड पे है इसके. अगर राइट हैंड साइड पे होगा तो यहाँ पे डाइऑक्साइड मेल्ट हो जाएगा और अनऑर्थोडॉक्स के क्रिस्टल बचे हुए रहेंगे अंटिल इट हैज रीच द बल्क कंपोजिशन. तो यहाँ पे पहुंचते पहुंचते पूरा का पूरा अनऑर्थोडॉक्स मेल्ट हो जाएगा एंड तब जो मेल्ट का कंपोजिशन रहेगा वो अनऑर्थोडॉक्स 70 एंड डाइऑक्साइड 80. ये आपको ध्यान में रखना है. ओके तो सेवरल इंपोर्टेंट कंसेप्ट इमर्जेस फ्रॉम द एग्जामिनेशन ऑफ मेल्टिंग बिहेवियर. द कंपोजिशन ऑफ द फर्स्ट मेल्ट इज सच सिस्टम इज सेम फॉर इज इनवेरिएंट फॉर वाइड वैरायटी ऑफ सिस्टम. इनवेरिएंट का मतलब ये कहना चाह रहा है कि जो पहला मेल्ट होगा वो यूटेक्टिक पे ही रहेगा. ठीक है, जो कि मैंने अभी बताया था. मेल्ट कंपोजिशन डिपेंड अपॉन द प्रोपोर्शन ऑफ मेल्टिंग सो दैट इंक्रीजिंग डिग्री ऑफ पार्शियल मेल्टिंग कॉजेस लिक्विड कंपोजिशन टू चेंज. ओके तो डिपेंडिंग अपॉन द पार्शियल मेल्टिंग ओके तो कितना प्रोपोर्शन ऑफ मेल्टिंग हो रहा है वो डिटरमाइन करेगा मेल्ट कंपोजिशन को. ठीक है, थर्ड इज चेंजेस इन लिक्विड कंपोजिशन डिपेंड अपॉन द कंपोजिशन ऑफ द क्रिस्टल बीइंग इनकॉर्पोरेटेड इनटू द मेल्ट. तो ये सिंपल है. अब हम बात करते हैं फ्रैक्शन क्रिस्टलाइजेशन एंड फ्रैक्शन मेल्टिंग की. तो इससे पहले रिमेंबर इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन एंड इक्विलिब्रियम मेल्टिंग की हो रही थी, उसमें एंड पॉइंट जो निकल के आ रहा था वो था कि एक्स बल्क फॉर मेल्टिंग एक्स बल्क will be same as the melt's composition. ठीक है, और क्रिस्टलाइजेशन के लिए क्या था, मेल्ट का कंपोजिशन विल बी सेम एज क्रिस्टल का कंपोजिशन. ठीक है, अब फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन की बात करेंगे तो इट हैज नो इफेक्ट ऑन द पाथ फॉलोड बाय द लिक्विड इन यूटेक्टिक सिस्टम विदाउट सॉलिड सॉल्यूशन. तो फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन सॉलिड सॉल्यूशन में क्या हो रहा था कि इफ आई टेक दैट देखो सॉलिड सॉल्यूशन में क्या हो रहा था, वेयर इज द डायग्राम. ओके मैं इसी का यूज करता हूं. देखो सॉलिड सॉल्यूशन में क्या हो रहा था, अगर इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन था तो यहां पे वो रुक जा रहा था. ठीक है, यानी कि बल्क कंपोजिशन विल बी सेम एज द लिक्विड कंपोजिशन. ठीक है, फॉर इक्विलिब्रियम. लेकिन जब फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन था तो वो इसके यहां तक पहुंच जा रहा था. ठीक है, तो बल्क कंपोजिशन विल नॉट बी द सेम एज इनिशियल कंपोजिशन ऑफ द लिक्विड. लेकिन अगर हम डाइऑक्साइड एनर्थाइड यूटेक्टिक सिस्टम की बात करें तो यहां पे पाथ उसमें कुछ वो नहीं होगा. ठीक है, जो पाथ रहेगा यानी कि जो पाथ फॉरवर्ड रहेगा वो सेम रहेगा. ओके The composition of the mineral are fixed and the liquid must reach the eutectic composition whether or not solids are removed. Okay, तो fractional crystallization में हम क्या बोल रहे थे कि भाई crystal जैसे ही बनेगा वो remove हो जाएगा system से. Okay, it will get removed. Okay, in equilibrium crystallization the crystal was not getting removed. Okay, let's say this is our system और ये हमारे crystal बने हुए हैं let's say और ये हमारा melt है. तो इक्विलिब्रियम में क्या होता है कि जो सिस्टम से रिमूवल नहीं होता है क्रिस्टल्स का, फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन में क्या होता है सिस्टम से क्रिस्टल रिमूव होता है. ठीक है, रिमूव हो जाते हैं तो वो रिएक्ट नहीं कर पाते बाकी बचे मेल्ट के साथ. तो ये कहना चाह रहा है कि इसमें क्या होता है, लिक्विड मस्ट रीच यूटेक्टिक कंपोजिशन वेदर और नॉट सॉलिड्स आर रिमूव. तो यूटेक्टिक कंपोजिशन में पहुंचना ही पड़ेगा चाहे फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन हो या चाहे इक्विलिब्रियम क्रिस्टलाइजेशन हो. ओके, और फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन में क्या होता है, फाइनल बल्क कंपोजिशन विल नॉट बी द सेम. ओके, ये आपको ध्यान में रखना है. जनरली इन जनरल सेंस अगर अगर हमारा जो फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन है वो एफिशिएंट नहीं है यानी कि सारे के सारे क्रिस्टल रिमूव नहीं हुए हैं हमारे,
ओके लेट्स से हमारे सिस्टम में एक दो तीन चार पांच क्रिस्टल हैं लेट्स से, ठीक है। अगर पांचों के पांचों रिमूव नहीं हुए हैं, अगर सिर्फ तीन ही रिमूव हुए हैं, हालांकि तीन रिमूव होंगे तब भी फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन होगा, लेकिन अगर सिर्फ तीन रिमूव हुए हैं तो इनिशियल कंपोजिशन विल बी द सेम एज बल्क कंपोजिशन, ये आपको ध्यान में रखना है ओके फॉर यू टेक्टिक। लेकिन अगर एफिशियंट है यानी कि सारे के सारे क्रिस्टल रिमूव हो चुके हैं तब द फाइनल रॉक कंपोजिशन विल बी इक्वल टू यू टेक्टिक कंपोजिशन, ओके, बिकॉज अर्लियर क्रिस्टल्स आर लॉस्ट, द लास्ट लिक्विड इज ऑलवेज द यूटेक्टिक लिक्विड, ये आपको ध्यान में रखना है ओके, यानी कि यूटेक्टिक कंपोजिशन रहेगा ओके। हियर अनऑर्थाइट 42 एंड डायऑक्साइड 58, सॉरी। अगर हम मेल्टिंग की बात करें, पार्शियल मेल्टिंग या फ्रैक्शन मेल्टिंग की, दिस डज अफेक्ट द पाथ एज द लिक्विड इज फॉलोज, परफेक्ट फ्रैक्शन मेल्टिंग शुड नॉट अकर इन नेचर जनरली, ओके, यानी कि रिमूवल ऑफ एनी मेल्ट इंक्रीमेंट एज सून एज फॉर्म, यानी कि हमारे पास अगर ये सिस्टम है तो इक्विलिब्रियम में क्या होता है, लेट्स से ये वाला पार्ट सॉलिड है और ये वाला मेल्ट है, ठीक है, तो इक्विलिब्रियम में क्या होता है, ये मेल्ट रिमूव नहीं होगा, लेकिन पार्शियल मेल्टिंग में क्या होता है, ये मेल्ट रिमूव हो जाता है, सॉरी फ्रैक्शनल मेल्टिंग में क्या होता है, ये मेल्ट रिमूव हो जाता है। जनरली इन जनरल सेंस पूरा का पूरा मेल्ट रिमूव नहीं हो सकता है नेचर में, ठीक है, वो ये कहना चाह रहा है। सो तो अगर अगर मेल्ट रिमूव होता भी है देन रिमेनिंग सॉलिड विल बी वन कंपोनेंट सिस्टम, रिमेंबर, ठीक है। तो अगर पूरा का पूरा मेल्ट रिमूव हो जाएगा तो क्या बचेगा, वन कंपोनेंट सिस्टम बचेगा, ठीक है, यानी कि देयरफॉर नो मेल्टिंग वुड अकर बिटवीन 1274 डिग्री सेल्सियस एंड द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ द रिमेनिंग प्योर फेज, सो द कंपोजिशन एंड द टेंपरेचर ऑफ द मेल्ट बीइंग एक्सट्रैक्टेड वुड जंप डिसकंटीन्यूअसली फ्रॉम ई एट 1274 डिग्री सेल्सियस टू आइदर प्योर डायऑक्साइड और प्योर अनऑर्थाइट। तो कहने का मतलब क्या है, मैं फिर से बता देता हूं डायग्राम से, फॉर फ्रैक्शनल मेल्टिंग, तो क्या कह रहा है कि अगर फ्रैक्शन मेल्टिंग होती है तो सबसे पहले क्या होगा, ई पॉइंट पे पहुंचेगा, ठीक है। अब ई पॉइंट में क्या होगा, जो लिक्विड लिक्विड फेस होगा, ठीक है, सॉरी जो क्रिस्टल होगा, डिपेंडिंग अपॉन द बल्क कंपोजिशन इट विल गेट कंज्यूम, लेट्स से अगर हमारा बल्क कंपोजिशन अनऑर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80 है तो यहां पे ये लेफ्ट वाले फील्ड पे है तो सबसे पहले अनऑर्थाइट यहां पे कंज्यूम हो जाएगा, क्रिस्टल विल गेट कंज्यूम्ड, ओके, और कंज्यूम का मतलब क्या है कि ये लिक्विड बन जाएगा अनऑर्थाइट का क्रिस्टल। और अगर फ्रैक्शनल मेल्टिंग होती है तो अगर ये लिक्विड यहां से रिमूव हो जाता है इस सिस्टम से, लेट से ये अलग हो जाता है पूरा का पूरा, तब ये पूरा का पूरा जो बाकी बचा जो होगा वो क्या होगा, प्योर डाइऑक्साइड होगा, और अगर प्योर डाइऑक्साइड होगा तो डायरेक्टली क्या करेगा, 1392 डिग्री सेल्सियस पे डन जंप कर जाएगा, तब वो ये वाला पाथ फॉलो नहीं करेगा, तो ये कहना चाह रहा है, ओके। तो अगर मैं इसे डायग्राम से भी समझाऊं, एट ई लेट्स से हमारे पास डायऑक्साइड है एंड अनऑर्थाइट है, ठीक है। अब एट ई फोर अनऑर्थाइट 20 एंड डायऑक्साइड 80, फोर दिस इज फोर फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन, फ्रैक्शनल मेल्टिंग सॉरी। तो बोल रहा है कि ऑब्वियसली सबसे पहले ई पे क्या कंज्यूम होगा, यानी कि ये वाला पूरा का पूरा मेल्ट में तब्दील हो जाएगा, और फॉर फ्रैक्शनल मेल्टिंग इट विल गेट रिमूव फ्रॉम द सिस्टम। तो अगर ये पूरा का पूरा रिमूव हो जाता है तब हमारे पास 100% डायऑक्साइड बचेगा, यानी कि वन कंपोनेंट सिस्टम बचेगा, और इसका मेल्टिंग पॉइंट डायरेक्टली 1392 डिग्री सेल्सियस पे पहुंच जाएगा, वो ये कहना चाह रहा है, ठीक है। एंड सेम गोज फॉर एनी अदर कंपोजिशन ऑफ द एल्बाइड सॉरी अनऑर्थाइट और डायऑक्साइड। अच्छा, टेक्सचर की बात करें तो हमारा जो ओफिटिक टेक्सचर होता है दिस इज यूटेक्टिक टेक्सचर, ओके। इन ओफिटिक टेक्सचर इन बसॉल्ट अर्लियर यू हैड ड्रिल्ड टू सब वेटर प्लेजोक्लेस क्रिस्टल्स आर सराउंडेड बाय लेटर इंटरस्टीशियल ऑगाइट या डायऑक्साइड और डायऑक्साइड। द बल्क कंपोजिशन इज द लेफ्ट ऑफ द यूटेक्टिक ऑगाइट क्रिस्टल फॉर्म फर्स्ट। तो ऑब्वियसली अगर बल्क कंपोजिशन क्या होगा, लिक्विड के लेफ्ट में होगा, तो सबसे पहला जो क्रिस्टल बनेंगे वो डायऑक्साइड के बनेंगे और उसके बाद प्लेजोक्लेस के बनेंगे, ओके। डायऑक्साइड के क्रिस्टल ज्यादा रहेंगे मतलब, और यहाँ पे अनऑर्थ अगर बल्क कंपोजिशन इधर की साइड होगा तो अनऑर्थाइट के क्रिस्टल पहले बनेंगे,
तो ये हमारा ऑफ एटैक टेक्सचर है. डी रिप्रेजेंट रॉक कंटेनिंग प्लेजोक्लिस फिनोक्राइस्ट इन अ ग्राउंड मास विद ऑफ एटैक टेक्सचर. ई फोटो माइक्रोग्राफ ऑफ रॉक दैट फॉल्स ऑन द पायरोक्सिन साइड ऑफ द यूटेक्टिक. तो इसमें क्या है, देखो आपको पायरोक्सिन के क्रिस्टल ज्यादा दिख रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि ये लेफ्ट साइड है, ठीक है, डायऑक्साइड वाली साइड पे. ओके, और जहां प्लेजोक्लेस के क्रिस्टल बड़े हैं, यानी कि राइट हैंड साइड वाला है, ठीक है. दिस इज पूरा टेक्सचर को क्या बोलते हैं, ऑफरिक टेक्सचर. सो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो गाइज. अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.